सब्सक्राइब करिए विमेन कॉर्नर यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। बेबी के सर्दी जुकाम से परेशान है? अपनाएं ये अचूक उपाय। नन्हे शिशु को थोड़ा भी ठंडा मौसम हुआ नहीं कि सर्दी लग जाती है। दवाई भी देते हैं, पर कुछ घर पर ही आसान उपाय भी कर सकते हैं जिससे सर्दी खांसी दूर रहे। यदि शिशु 6 माह से छोटा है तो उसे कुछ भी खिलाने की गलती ना करें। सरसों के तेल में 4 से 5 लहसुन की कलियों को गर्म करें और हल्का गुनगुना तेल बेबी के तलवों, हथेली और छाती पर लगाएं। लहसुन का पेस्ट लगाने की गलती कभी भी ना करें। इससे त्वचा में जलन होगी, सूजन आ जाएगी और रेडनेस भी हो जाएगा। दूसरा है, आप पान के पत्तों को तवे पर गरम करें और रंग बदल जाने पर शिशु की छाती पर रखें। इन्हें रात भर रहने दें। इससे भी शिशु को गर्माहट मिलती है और सर्दी जुकाम से राहत मिलती है। यदि ज्यादा ही बेबी खांसी और कफ से परेशान है तो उसे डॉक्टर को दिखाएं और डॉक्टर की सलाह पर उसे नेबुलाइज भी करवा सकती है। अपने प्रश्नों को कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि हम आपको इनका जवाब दे सके। साथ ही यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। हमसे जुड़े रहने के लिए शुक्रिया।